गाइस आज आपकी नहीं चलेगी, आज मेरी चलेगी। क्या आपको मैं अपने साथ ले जाऊंगा? कहाँ? साउंड इफेक्ट की दुनिया में। जी हाँ गाइस, साउंड इफेक्ट की दुनिया में आज की वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ टॉप 10 ऐसे साउंड इफेक्ट जो हर एक यूट्यूबर अपनी वीडियो में यूज करता ही करता है। और गाइस अगर आप भी एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो आपके मोबाइल फ़ोन में ये साउंड इफेक्ट इंस्टॉल होने ही चाहिए। एंड इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करना है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। एंड साउंड इफेक्ट मैं आपको सुनाता भी हूँ। तो कैसे एक और मैं आपको बड़ी खबर बता दूं कि आज रात 12 बजे पीएम बदल जाएगा। जी हाँ गाइस, पीएम बदल जाएगा, एएम हो जाएगा। तू समझा? कैसा लगा मेरा मजाक? अच्छा लगा हो तो कमेंट कर देना, नहीं लगा हो तो नहीं के बाद। तो आइए चलते हैं साउंड इफेक्ट की दुनिया में। Whoa! Yeah, boy. तो गाइस अब मैं आपको बता देता हूँ कि आपको ये साउंड इफेक्ट डाउनलोड कहाँ से करने हैं। तो आपको जाना होगा सिंपली कहाँ पर, जेल पर नहीं, गूगल पर। गूगल पर जाना है, गूगल पर आपको सर्च करना होगा क्या, फ्री साउंड इफेक्ट। ये आपको सिंपली सर्च कर देना है। फर्स्ट वाली वेबसाइट ये रही, पिक्साबी। एंड और भी आप वेबसाइट पर जा सकते हैं, ठीक है, लेकिन मैं आपको इससे बता देता हूँ, इससे आपके लिए ईजी होगा, ठीक है। ये रहा पिक्साबी, इसको मैं कर लेता हूँ ओपन। एंड जैसे ही मैं ओपन करता हूँ देख सकते हैं इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। एंड आपको क्या करना है, सर्च बार मिलेगा, सर्च बार में आप सर्च कर सकते हैं जो जो मैंने नाम आपको पहले मेंशन किया उनको आप सर्च करिए, आपको इजीली मिल जाएंगे। जैसा कि मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ पॉप, ये लो भाई पॉप का आ चुका। एंड आप कहेंगे इसको डाउनलोड कैसे करेंगे, प्ले करना है तो प्ले, आप प्ले भी मिलता है, आप वहाँ पर क्लिक करके आप प्ले कर सकते हैं। एंड आपको डाउनलोड भी मिलता है साइड पर। तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे सिंपली, ये देखो डाउनलोड मेरा होने लगा। एंड सेम आपका भी होगा अगर आप यहाँ पर जाके डाउनलोड करेंगे। ओके, तो ये लोग भाई डाउनलोड भी होने लगा इजीली। तो ये लोग डाउनलोड भी हो चुका है। तो गाइस आप इस प्रकार से अपनी वीडियो के लिए साउंड इफेक्ट ऐसे आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर कर देना। और गाइस मेरे साथ आपको जाना होगा कहाँ पर, जेल पर नहीं यार, चैनल पर। वहाँ पर जाओ एंड और भी काफ़ी सारी वीडियो उनको आप देख सकते हैं। तो मिलता हूँ नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ।